वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट सिरप। नाजरीन, आपको मेरे हाथ में वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट नज़र आ रहा होगा। ये GSK कंपनी का तैयार करदा है। आइए आपको इसके फ़ायदे बताते हैं। अगर आप दमे का शिकार हैं, अगर आपका सांस बंद हो रहा है, अगर आपके सीने में बलगम है, तो वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट इसका बेहतरीन इलाज है। वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट ऐसे मरीज़ों के लिए किसी नियामत से कम नहीं जो सारी रात खांसते रहते हैं, जिन्हें सारी रात खांसी के दौरे पड़ते रहते हैं। नाजरीन, वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट आपके सीने की नालियों को साफ करता है, आपको खांसी से निजात दिलाता है, आपके सीने में जो बलगम जमा होता है उसका इखराज करता है, आपको सोने में आसानी होती है, आपका सीना साफ हो जाता है। नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि आप सर्दियों में सीने की बीमारियों से महफूज रहें और जल्द अज जल्द आपको खांसी से छुटकारा मिले, आपका सांस बहाल हो, आपकी सांस वाली नालियां जो हैं उनकी तंगी ख़त्म हो, तो आप वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट का इस्तेमाल करें। इसको लेने का तरीक़ाकार यह है कि 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम खाने के बाद इस्तेमाल करें। शुगर के मरीज़ भी इसे ले सकते हैं क्योंकि वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट शुगर फ्री है। यानी अगर शुगर के मरीज़ों को सांस की तकलीफ़ होती है, सीने की तकलीफ़ है, बलगम है, खांसी है, दमा है, तो वो बेखौफी से वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। नाजरीन, अच्छे और बेहतरीन रिज़ल्ट के लिए वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट कम से कम 3 दिन तक इस्तेमाल करें। कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा कर लें। शुक्रिया।